मूवीज में यूज होने वाले कुछ ऐसे साउंड इफेक्ट जिसके बारे में किसी ने सोची ना होगी। नंबर 1, मूवीज में बारिश होने के साउंड इफेक्ट को प्लास्टिक की थैली की मदद से रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 2, एक पक्षी के उड़ने की आवाज को कुछ ऐसे रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 3, मूवीज में घोड़े के भागने के साउंड इफेक्ट को कुछ ऐसे रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 4, एक आदमी के दिल धड़कने की आवाज को ऐसे ढक्कन से रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 5, एक बॉम्ब ब्लास्ट के साउंड इफेक्ट को कुछ ऐसे रिकॉर्ड किया जाता है।